दोस्तों स्वागत है आपका नॉर्थ इंडिया न्यूज में। हम फिर आपके लिए उपस्थित है अपडेट बुलेटिन। दोस्तों बात कर रहे हैं देश में 6 राज्यों में भूकंप की। दोस्तों 5 घंटे के अंदर देश के 6 राज्यों में भूकंप के झटके लग चुके हैं, जिससे डर के मारे लोग को बुरा हाल है। तो क्या है पूरी खबर, आइए जानते हैं विस्तार से। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूंगा, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाएं, जिससे आपकी अपडेट रहे देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से। दोस्तों बिहार, असम, झारखंड, हरियाणा, पश्चिम बंगाल और जम्मू कश्मीर के हिस्सों में भूकंप आ चुका है। भारत के 6 राज्यों में बुधवार को पिछले 5 घंटे के अंदर भूकंप के झटके महसूस किए गए। बिहार, असम, झारखंड, हरियाणा, पश्चिम बंगाल और जम्मू कश्मीर के कई हिस्सों में भूकंप आया। भूकंप के झटके महसूस होने पर इन राज्यों में लोग इमारतों से बाहर निकल आए। दहशत फैल गई। अभी तक कहीं भी जान माल के नुकसान की खबर नहीं है। जम्मू कश्मीर में बुधवार को आए भूकंप की तीव्रता 4.6 मापी गई। आपदा प्रबंधन अधिकारी ने बताया कि किसी जान माल के नुकसान की खबर नहीं है। उन्होंने कहा कि झटके सुबह 5:15 बजे दर्ज किए गए थे। भूकंप का केंद्र लद्दाख क्षेत्र के कारगिल कस्बे के 199 किलोमीटर दूर स्थित था। वहीं बिहार के मुंगेर, भागलपुर, अररिया, पूर्णिया, बाढ़, पटना, फरीसगंज, मधेपुरा के उदाकिशुनगंज, मुरलीगंज में भी भूकंप के झटके महसूस किए गए। वहीं झारखंड के हजारीबाग में भी धरती हिली। 2 दिन पहले भी राजधानी दिल्ली में भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए थे। इसका सेंटर भी मेरठ और हरियाणा बॉर्डर के आसपास था। क्यों आता है भूकंप? दोस्तों धरती की ऊपरी सतह 7 टेक्टोनिक प्लेटों से मिलकर बनी है। जहां भी ये प्लेटें एक दूसरे से टकराती हैं, वहां भूकंप का खतरा पैदा हो जाता है। भूकंप जब आता है जब ये प्लेट्स एक दूसरे के क्षेत्र में घुसने की कोशिश करती है। इस दौरान कई बार धरती फट जाती है, कई बार हफ्ते, कई बार कई महीनों तक ऊर्जा रहकर बाहर निकलती है और भूकंप आते रहते हैं। इन्हें आफ्टर शॉक कहते हैं। क्या ना करें दोस्तों, अगर आप भूकंप के झटके महसूस कर रहे हैं तो घबराने की बजाय होशियारी से काम लें। अगर घर से बाहर है तो ऊंची बिल्डिंग और पोल के पास ना खड़े हो। जर्जर बिल्डिंग के पास बिल्कुल भी खड़े ना हो। किसी ऐसे सड़क या पुल से ना गुजरे जो कमजोर हो। अगर संभव हो तो मजबूत टेबल के नीचे सिर छिपाकर बैठ जाएं। इस दौरान घर में भी कांच की खिड़कियों से दूर रहें। इस तमाम उपायों के बावजूद अगर आप कहीं फंस जाते हैं तो सीटी बजाकर चिल्लाकर मदद के लिए आवाज लगा सकते हैं। दोस्तों यदि आपके लिए अपडेट अलर्ट न्यूज़। दोस्तों देश में 6 राज्यों में भूकंप आ चुका है, इसलिए जो है आपदा प्रबंधन विभाग ने अलर्ट जारी किया है कि यहाँ के लोग सतर्क रहें और क्या क्या उपाय करने चाहिए उन्होंने बताया है। तो यदि आपके लिए अपडेट न्यूज़ वीडियो को इसलिए अपने व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर करें ताकि सभी लोग जान सकें आपके लेटेस्ट न्यूज़। इसी प्रकार की देश दुनिया की तमाम खबरों को प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब करें नमस्ते इंडिया न्यूज़ को और बेल आइकन दबाएं, जिससे आप अपडेट रहे देश दुनिया की तमाम खबरों से। इस वीडियो में इतना ही, फिर आपके लिए उपस्थित होंगे नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। नमस्ते इंडिया।